क्या आरोप लगाया तुम पे बेटा? हमने सोशल मीडिया पे लिख दिया था अखिलेश भैया का जो सामना करेगा उसे रेल दिया जाएगा। चल कोई नहीं, डर मत, अभी बात करेंगे। अरे अच्छा है, अरे अच्छा ये पुलिस को हम ये मिल चुका है, पहले भी आए थे तुम। चलो इसकी समस्या समाधान कर देंगे, ठीक है? कह देंगे कप्तान साहब, अभी कह देंगे, ठीक है? 40,000 चले गए, 20 अभी कह देंगे, अभी पैसे दिलवा देंगे, ठीक है?